हेडफोन्स डर्टी लग रहे हैं और 30 सेकंड में साफ कर दे। सबसे पहले हेडफोन्स को डिस्कनेक्ट करके ऑफ कर दो। बॉडी को सॉफ्ट कपड़े से वाइप करो। जिद्दी दाग के लिए गीला कपड़ा यूज करो। क्यूशंस को वेट कॉटन सॉक्स से साफ करो। हेडबैंड को गीले कपड़े से क्लीन करो और तुरंत ड्राई भी करो। बटन्स और कॉर्नर्स के लिए भी कॉटन सॉक्स बेस्ट है। बस हो गया, आधा घंटा एयर ड्राई और हेडफोन्स एकदम नया जैसा।